तो आपने अपनी एक्सचेंज खोलनी है बिटगेट। ये देखिए मेरे सामने एक्सचेंज खुल गया है। उसके बाद नीचे आपने आना है एसिड पे आ गए हो। उसके बाद जाना आपने फंड, ऐड फंड, डिपॉजिट क्रिप्टो। उसके बाद आपने ये सर्च बार में लिखना है कैट, CAT, कैट। ये कैट है, ठीक है। ये एड्रेस यहाँ से कॉपी कर लेना अपना, ये कॉपी हो गया। एक ये कॉपी करना है, देखें। उसके बाद मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर जाकर दिखाता हूँ, एक मिनट। अच्छा, एक एड्रेस ये कॉपी कर लिया आपने। उसके बाद दूसरा क्या करना है, दूसरा आपने नीचे ये होम लिखा है ना, होम पे आना है। जो UID है वो, फिर ऊपर ये डिब्बे बने हैं देखो ये। उसके बाद ये सेंटर में देखो UID है, इसके ऊपर एक दफ़ा क्लिक करोगे ये कॉपी होगी। इन दोनों को कॉपी करके आपने एक एड्रेस की जगह एड्रेस लगा देना, UID की जगह पे UID। तो अभी मेरा नेट का मसला इसलिए ओपन नहीं हो रहा, हो गया देखो मेरा लग चुका है, इसलिए मैं अब दोबारा नहीं लगा सकता। ये देखें, ठीक है। यहाँ पे नीचे एड्रेस देना और यहाँ पे UID देनी है, बस सिंपल सा काम है।